नमस्कार दोस्तों, AK इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। ये मेरे पास आया था पारस कंपनी का एम्पलीफायर जो कि 4440 IC में है। और इसमें प्रॉब्लम ये था कि ये नो आइडियो का कंडीशन में था, बिल्कुल आवाज़ नहीं था इसमें। तो इसका मैंने चेक किया, दोनों IC ख़राब था, दोनों IC चेंज कर दिया। अब देखते हैं इसकी क्या कंडीशन होने वाली है। तो लाइए, दोनों IC चेंज कर दिए मैंने, आपको चालू करके दिखाते हैं। ये देखिए दोस्तों, आवाज़ आ गई इसमें। अब मैं चला के दिखा रहा हूँ आपको। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। थैंक यू।